ज़िंदगी की ट्रेन चलती जा रही है। अब हम इस ट्रेन में चाहे सोते रहें, जागें, बैठें, फ़आलियत करें, कुछ भी करें, ट्रेन चलती जा रही है। ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हम क्या कर रहे हैं। हम 50 साल पहले इस ट्रेन में नहीं थे और आगे 50-100 साल के बाद भी इस ट्रेन में नहीं होंगे। ट्रेन तो अपना काम कर रही है, वो चलती जा रही है। हमारे लिए ज़रूरी है, अक्लमंद आदमी वो है कि जो इस चलती हुई ट्रेन में अपने को इमाम के करीब करे, खुद को खुदा के करीब करे। लिहाजा दुआ है कि हम सबको तौफीक मिले कि हम अपना राबता इमाम से बरकरार रखें, इमाम के करीब रहे, क्योंकि अगर इमाम से दूर हो गए तो बरकतें हमारी ज़िंदगी से ख़त्म हो जाएगी और इसके अलावा बहुत सारे नुकसानात हमारी ज़िंदगी में हो सकते हैं, जो फिर इंसान कहेगा कि क्यों मेरे साथ ऐसा हो गया। तो सबसे अहम है कि हम अपने इमाम वक्त से, इमाम ज़मान जल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ से राबता कायम रखें इंशाअल्लाह।